Can you all see? Yes, sir. So this is a badminton court. It's a layout of a badminton court. Okay. And the dimension of the court is 13.4 into 6.1. So in this dimension, you just need to know this only. आपको सिर्फ इतना ही पता होना चाहिए कि कोर्ट का डायमेंशन क्या है. लेंथ इज 13.41 एंड ब्रेथ इज 6.1. सो इफ समवन आस्क यू, यू आर अ प्लेयर, समवन आस्क यू दैट व्हाट इज द डायमेंशन ऑफ द कोर्ट, यू आर प्लेइंग बैडमिंटन एंड व्हाट इज द डायमेंशन ऑफ द कोर्ट, तो यू हैव टू से 13.41 इंटू 6.1 मीटर्स. एटलीस्ट इतना डायमेंशन तो आपको पता होना चाहिए. ओके, so now you can see there is a double side line and there is a single side line which is on the both side of the court. Okay, and the full court is been divided into two half with net. Okay, now there are two courts, left service court and right service court, which is also divided up by a center line. Okay, same on the other end also. Also there is a one more line called baseline on adjacent to the net. There is another line called short service line. You can see short service line is written. So this is a combination of both singles and doubles court. Clear? Yes, sir. Okay. So now I'll tell you what is a singles court. Singles court starts from the single sideline to the single sideline of the other side. Okay, the side galleries are out in singles game. Clear? Yes, sir. Okay, now the baseline. Any shuttle which falls outside of the baseline is out in singles. Clear? Now, during the service, if the shuttle lands in a short service line, under the short service line, between net and short service line, it's out. Okay, when you are doing the service from right service court to the left service court diagonally, if the shuttle lies between net and the short service line, it's out. Clear? अरे यस नो तो बोलो. यस सर. यस सर. यस सर. ओके, थोड़ा एक्टिव रहोगे तो मेरे को भी मजा आएगा. करेक्ट. एंड द शटल फॉलिंग इन द साइड सिंगल साइड लाइन इज आल्सो आउट. करेक्ट. यस सर. बट इन डबल्स द आउटर लाइन ऑफ द कोर्ट इज द बाउंड्री. तो एनी शटल विच लाइज between single sideline and double sideline is correct on both sides. Service will remain out if the shuttle lands between the net and the short service line. Okay, and in doubles, if you serve and your serve lies between these two lines, can you see back gallery? This is called a back gallery. Double service line sorry for the interruption. So if the shuttle lies in between the double sideline, double service line, it's out only in doubles. Okay. Yes sir. क्लियर हो गया? यस सर. कोई डाउट? नो सर. मतलब समझ में आ गया सब कुछ? यस सर. यस सर.
Do you know from where to serve love and from where to serve 1, 2, 3, 4? Yes, sir. पता होगा बहुत बहुत बेसिक रूल है. चलो गुड, लेट्स गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. सो नाउ यू कैन सी इट्स अ नेट. सो द हाइट ऑफ द नेट एट द पोल इज 5.1 इन फीट, ओके, एंड 1.55 मीटर इन मीटर्स एट द पोल. बट एट द सेंटर इट इज 5 फीट. पीपीटी में फर्स्ट स्लाइड ही दिख रही है. हाँ यस सर, अभी चेंज हो गया, चेंज हो गया. नहीं सर, अभी भी नहीं हुआ. वेट, आई थिंक इट्स अ नेटवर्क. यस सर, हो गया, अब हो गया. हो गया ना. तो इट्स अ नेट. हाँ, सेंटर पे 5 फीट है, पोल पे 5.1 है. तो इतना ही पता, इतना ही है हमारे काम का बस. अगर कोई पूछता है इंटरव्यू में, अगर आप अपने फ्यूचर में अपने सीवी पे लिखते हो कि आई प्लेड बैडमिंटन फॉर यूनिवर्सिटी, तो आपसे इंटरव्यूअर कैन आस्क टू क्वेश्चंस. व्हाट इज द डायमेंशन ऑफ द कोर्ट, तो हमको 13.4 × 6.1 बताना है. एंड इफ ही आस्क द नेट हाइट ऑफ द नेट, तो 5 फीट बताना है. क्लियर? यस सर. हाँ, इतना ही हमारा इसमें काम का है. तो नेक्स्ट स्लाइड इज रैकेट. इज इट विजिबल? यस सर. यस सर. तो रैकेट, यू कैन सी ओवरऑल लेंथ ऑफ रैकेट इज 26.18 to 26.77. तो इसमें भी हमारा कुछ ऐसा कुछ लेना देना नहीं है, बिकॉज जो कंपनी मैन्युफैक्चर कर रही है वो इस चीज को क्लेरिफाई करती है. अ प्लेयर डजंट हैव एनीथिंग टू डू विद इट. क्लियर? यस सर. यस सर. नाउ द नेक्स्ट स्लाइड इज शटलकॉक. इज इट विजिबल? यस सर. तो शटलकॉक तो सबने देखा ही होगा. यस सर. ओके, तो हमको सिर्फ शटलकॉक में सिर्फ एक ही बात ध्यान रखना है कि देखो शटल का फेदर्स, देयर आर ओनली 16 फेदर्स इन अ शटलकॉक. ओके, अ स्टैंडर्ड शटलकॉक हैज ओनली 16 फेदर्स एंड द वेट ऑफ शटलकॉक इज बिटवीन 4.75 grams to 5.50 grams. दिस इज अनदर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विच कम्स व्हेन इंटरव्यू कैन आस्क यू. ओके. ओके सर. यस सर. एनी डाउट इसमें? कोई क्वेश्चन, कोई डाउट इन चार स्लाइड में? अगर वेट सेम नहीं होगा तो स्ट्रोक कैसे लगेगा? क्यों? यस सर. अगर तू प्लास्टिक से ट्रेनिंग कर रहा है उसके बाद यू आर यूजिंग अ फेदर शटलकॉक, तो टोटली डिफरेंट हो जाएगा ना गेम. यस सर. तो नायलॉन शटल भी सेम वेट स्पेसिफिकेशन का बनता है. अगर क्रिकेट की बॉल हर कंट्री में अलग अलग वेट की बनेगा तो इट विल बी डिफिकल्ट फॉर द प्लेयर्स टू प्ले ना. यस सर. तो इट्स अ पर्टिकुलर डायमेंशन है, उसकी उसी की स्पेसिफिकेशन के साथ, उसी के वेट के साथ शटलकॉक का डिजाइन होता है. ठीक है? यस सर. क्लियर? ओके, नेक्स्ट स्लाइड आई विल शो यू. Sir, in the previous slide, in the racket section, you mentioned there was something mentioned that the average modern racket weighs around 70 grams to 95 grams. Mm-hmm. But when I researched about them, so I came across the brand which is known as Apex, and they were manufacturing rackets up to 55 grams as well, which is very light. So do you prefer anyone with playing with a 55 gram racket? I'm coming to this part in another topic. The next topic is selection of racket. Okay. So I'll show you something. So there are 5 categories of racket. Like 1U, 2U, 3U, 4U, 5U. Clear?
Sir, there is a 6U as well. 6U as well, but only recommended racket which are used by the players is Yonex, the only brand. Yes, sir. है ना, तो योनेक्स इज द ओनली ब्रांड विच इज मेकिंग द रैकेट टिल 5U कैटेगरी टिल नाउ. यस सर. है ना, फर्दर एपेक्स इज देयर और लीनिंग इज देयर, कार्टन इज देयर, दे आर मेकिंग रैकेट ऑफ 50 ग्राम आल्सो. यस सर. यस सर. है ना, सो बेसिकली दे आर 5 कैटेगरीज, 1U, 2U, 3U, 4U, 5U. ओके सर. क्लियर. प्रेफरली मेन टुडे इन द गेम, आजकल के टाइम पे प्लेयर्स आर जनरली यूजिंग 4U and 3U. Yes sir. Okay. So इसमें हमको, इसमें भी हमारा कुछ ज्यादा कुछ नहीं है. आपको रैकेट, रैकेट एक्चुअली रैकेट आपको स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, नॉट अकॉर्डिंग टू द वेट. ओके. यस सर. तो नेक्स्ट स्लाइड है. सो अब रैकेट सिलेक्शन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है बैलेंस पॉइंट. ठीक है, थ्री तरह के हमारे पास रैकेट्स आते हैं. फर्स्ट रैकेट इज हेड हेवी. ठीक है, तो हेड हेवी, जिस जो रैकेट हमारा हेड हेवी होगा, इट विल बी यूज फॉर मोर पावर. तो मैक्स बेसिकली सिंगल्स प्लेयर यूजेस द हेवी हेड रैकेट बिकॉज दे हैव टू हिट मोर पावरफुल शॉट्स फ्रॉम द बैक कोर्ट. क्लियर. Yes, sir. And then is head light balance. Another thing, another type of racket is in which the handle will be heavier. Head will be light and handle will be little bit heavier. And this type of racket is used only by the doubles players. Because the doubles player has to react against the smashes of the opponent. And they have to be quick at the net area. क्योंकि ज्यादा movement होगा racket का, अगर heavy head से racket आप ज्यादा movement करोगे तो आपका obviously आपका हाथ थकेगा. Yes sir. है ना, doubles में ज्यादा आपको defense करना पड़ता है. Yes, sir. आपको 10 to 12 smashes continuous उठाने पड़ते हैं, फिर आपको tapping करना पड़ता है. तो उसके लिए head हम heavy light रखते हैं ताकि racket हमारा wrist में easily move कर सके. Yes, sir. And another category is even balance. Even balance means the racket which is balanced. It's neither head heavy and nor head light. So these type of rackets are good for the beginners. Yes, sir. Okay, na? So because beginners, jab koi player begin karta hai khelna, to usko uska gameplay pata nahi hota. Correct. Jaise I am a singles player, I have to hit the most powerful smashes from the backcourt. So I use heavy head racket. अब जो basic player है, जो beginner है, उसको हम head heavy racket दे देंगे तो उसका हाथ में problem होगा, उसके wrist में injury हो सकता है beginning में. Yes sir. Light weight देंगे तो उसका shot पूरा proper नहीं जाएगा. तो उसको हम even balance racket देते हैं. जैसे if you are a beginner, you have to select an even balance racket. Okay. Okay. Now the other part is hand grip. You can apply any grip. There are two types of grip: towel grip or synthetic grip. Ask them what they know about grip first. Okay, tell me what you all know about the grip. What type of grip you use? Sir, I've been using the Yonex AC9900, which is a completely replacement grip. It's a synthetic grip, no? Yes sir, it's synthetic. Okay, so generally we have two types of grip: towel or synthetic. So those players who sweat a lot, जिनको sweat ज़्यादा आता है, वो generally towel grip use करते हैं. Towel grip are little bit softer भी होती है, आपका sweat भी easily absorb करता है. और synthetic grip हम लोग play use करते हैं. Synthetic grip होता है, थोड़ा thick होता है और messy होता है. लेस मेसी होता है, इट इजिली आपके हाथ में मूव करता है, कंफर्टेबल होता है. बट उसमें प्रॉब्लम क्या होता है, इसका उसमें पुअर स्वेट एब्जॉर्प्शन एबिलिटी होती है.
तो आपको एवरी 3 or 4 or 1 week में आपको ग्रिप चेंज करना पड़ता है. ओके यस सर. एंड ऑल्सो द रैकेट्स कम विद डिफरेंट ग्रिप साइज ऑल्सो. यस सर. द हैंडल ऑफ द रैकेट सम कंपनी मेक अ डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिफरेंट साइज हैंडल्स ऑफ डिफरेंट साइजेस. तो जो प्लेयर डिसेप्शन यूज करते हैं वो छोटा ग्रिप यूज करते हैं. लाइक लिंडन यूज स्मॉल ग्रिप, स्मॉल हैंडल ग्रिप. उसका कभी तुमने नोटिस किया होगा तो ग्रिप का ऊपर का जो आपका जो नेक का पार्ट होता है उसमें वो ग्रिप नहीं लगाता है. यस सर. ताकि उसको थंब से थोड़ा मूवमेंट ग्रिप अच्छा मिले, मूवमेंट अच्छा मिले और डिसेप्टिव खेल सके. यस सर. हाँ. और जनरली डबल्स प्लेयर यूज करते हैं ग्रिप जिसका हैंडल बड़ा होता है. तो तुमने मैक्सिमम टाइम देखा होगा जो ग्रिप होता है वो ऊपर नेक तक रैप किया जाता है. यस सर. क्योंकि उसमें आपको डबल्स में आपको पुशेस, टैपिंग, पुशिंग, डिफेंस ये सब ज्यादा यूज करना पड़ता है. इसलिए वो ग्रिप आगे से मोटा रखते हैं ताकि थंब को एक अच्छा ग्रिप मिल सके. यस सर. क्योंकि डबल्स में वी नीड अ गुड पुशेस, टैपिंग एंड फ्लिक्स ये सब ज्यादा यूज होता है, तो इसलिए मोटा ग्रिप यूज करते हैं. ठीक है. Yes, तो नाउ अभी मैं तुमको थोड़ा रैकेट्स दिखाता हूँ. मेरे पास 3 कैटेगरी के रैकेट्स हैं. Which we generally use in during practice. This is Yonex Mavis 350. Yes, sir. खेला है कभी इसमें इससे? हाँ, सर. इससे ही तो इसी से ही खेलते हैं. हाँ. Yes. Most used shuttle है. हाँ, तो this is the Yonex Mavis 350. Generally in our tournaments we use this shuttle. हमारा inter department हो गया, जितने भी on campus tournaments होते हैं हम लोग इसको use करते हैं. ठीक है? Okay. और एक शटल आता है ये योनिक्स का जो फेदर शटल आता है. यस सर. एरोसेंसर 2. हां एरोसेंसर 2. हां इसको शॉर्ट फॉर्म में हम AS2 कहते हैं. यस सर. ठीक है. इट्स अ इंटरनेशनल शटल. तो व्हेन वी गो टू टूर्नामेंट्स लाइक IIT BHU और ऑल इंडिया टूर्नामेंट्स, तो वी प्ले विद दिस शटल. वी प्रैक्टिस एंड वी प्ले मैचेस विद दिस शटल. ओके सर. ओके. सो नाउ आई विल टेल यू समथिंग अबाउट रैकेट. See, I have 3 rackets. This is a Yonex racket. Yes, sir. This is also a Yonex racket. This is a Victor racket. You know a company Victor? Yes, sir. Victor. This is a Victor racket. Okay. So this is the racket I have. It's a 3U racket. Okay. Okay. This racket has a heavy head. Okay. Yes, because I play singles, I need much power from the back of the court. So I require a racket which has a heavy head. Yes, sir. ठीक है. इसमें I have put it a Yonex E-Tech grip. Yes, sir. Now it's a synthetic grip because I prefer to play singles, so I applied a synthetic grip. Okay. Okay. Yes, sir. And I have एक चीज और बताना था. string के बारे में बताएं किसी को. Yes, sir. BG65 is the standard string. Okay. तो BG65 के अलावा कोई और string? Nano G and many more. क्या क्या difference होता है? Diameter होता है and जैसे 5-6 categories आती है. Repulsion, power, durability, control, ये सब Yonex में categories है. करेक्ट. ठीक है. तो ये तो हो गया ग्रिप का पार्ट. नाउ सेकंड रैकेट आई हैव विद हैवी हैंडल. ये विक्टर का रैकेट है, इसका थोड़ा हैंडल हैवी है. सो दिस इज हेडलाइट राइट? दिस इज अ हेडलाइट रैकेट. यस. हैवी हैंडल या हेडलाइट कुछ भी आप कह सकते हो. ओके सर. तो ओके. इट हैज मोर फ्लेक्सिबिलिटी. इसका फ्लेक्सिबिलिटी थोड़ा ज्यादा होगा. ये देखो कितना फ्लेक्सिबिलिटी. यस सर. सर ज्यादा मत मोड़ो. अरे नहीं टूटेगा यार.
ये कैमरा हैंग हो गया आई थिंक। हाँ तो ये जनरली डबल्स के लिए यूज होता है क्योंकि इसका इसका रिफ्लेक्शन ज्यादा है, हेडलाइट है, तो मेरे को आगे नेट पे खेलने के लिए और पुशेस डिफेंस में पुश करने के लिए मेरे को हेल्प करता है। ठीक है यस सर। अब जो बिगनर्स के लिए जो मैंने रैकेट बताया था, जो बैलेंस रैकेट होता है, ये योनिक्स का रैकेट है, ये तो प्योरली बैलेंस रैकेट। तो आई रिकमेंड टू एवरी बिगनर। करेक्ट। तो इट्स अ बैलेंस रैकेट, इट्स अ वेरी लाइटवेट रैकेट, नॉट ज्यादा हल्का भी नहीं है, ज्यादा भारी नहीं है, एवरेज रैकेट है। बिगनर्स के लिए थोड़ा अच्छा रहता है क्योंकि ज्यादा बिगनर्स को ज्यादा हम टॉसिंग सिखाते हैं। करेक्ट। तो करेक्ट, अगर कोई बिगनर प्लेयर पूरा दिन में पूरा सेशन में 30 या 40 या 50 टॉसेस मारेगा तो उसका शोल्डर पेन करेगा या एल्बो पेन करने लग जाएगा अगर हम उसको हैवी हेड रैकेट देते हैं। करेक्ट। ठीक है यस सर। और कुछ, और कोई क्वेश्चन? नो सर। कोई क्वेश्चन नहीं, सब क्लियर है सर? यस सर। ओके सो अब नेक्स्ट हम कवर करते हैं, व्हाट इज इन योर किट बैग। ठीक है, तो प्रणय, आई विल आस्क प्रणय टू टेल उसके किट बैग में क्या क्या रहता है। सर मेरे कैमरा ऑन करो यार, सब मेरे को देखना भी तो है कौन कौन है। मेरे किट बैग में सर शूज, सॉक्स, रैकेट, वाटर बॉटल, हैंडकर, क्लॉथ, टॉवल और ग्रिप्स और वॉलेट का भी होगी। अच्छा। बस इतना ही बस। ओके तो ईशान, और कोट, ओवरकोट और ट्रैक। सर समटाइम्स आई कीप माय रिप्लेसमेंट स्ट्रिंग एंड माय स्किपिंग रोप एज वेल। गुड। एंड हाउ मेनी रैकेट्स? 3 रैकेट्स। तो जनरली व्हेन प्लेयर्स आर प्लेइंग एट इंटरनेशनल लेवल, तो इफ यू आर सिंगल्स प्लेयर यू नीड एटलीस्ट 4 रैकेट्स विद सेम मॉडल। 4 रैकेट्स ऑफ सेम मॉडल, सेम मॉडल इज इंपॉर्टेंट क्योंकि मैच में एक टूट गया तो अब आपको दूसरा यूज करना है, और दूसरा अगर आपके हाथ में सेट नहीं है तो प्रॉब्लम हो जाएगा। और अब जो रूल BWF के रूल चेंज हो गए हैं दैट यू कैन नॉट टेस्ट योर रैकेट ड्यूरिंग द मैच। अगर आपका रैकेट टूटता है तो आपको नया रैकेट निकालना है और डायरेक्ट मैच खेलना स्टार्ट करना है, कोई टेस्टिंग नहीं होगा बीच में। ये लेटेस्ट BWF का रूल आया है। तो इट्स बेटर टू हैव 4 रैकेट्स ऑफ सेम ब्रांड, सेम स्पेसिफिकेशन और सेम मॉडल। आई प्रेफर सेम मॉडल, लाइक आई हैव 4 रैकेट्स ऑफ सेम मॉडल। ओके ठीक है। तो डबल्स प्लेयर्स के रैकेट में बैक में 6 to 8 रैकेट्स आपको मिल जाएंगे, फिर सिंगल्स में आपको 4 रैकेट्स मिल जाएंगे, और आपको 2 पेयर्स ऑफ शूज आपको हमेशा रखने हैं अगर आप किसी टूर्नामेंट में खेल रहे हो। अगर आप यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हो तो एटलीस्ट यू शुड हैव 2 पेयर ऑफ शूज, बिकॉज एक फट गया अगर मैच में, और मेरा नंबर 8 है, अगर मेरा जूता फट जाता है तो मैं फिर दूसरे के पास भागूंगा कि आप प्रणय मेरे को अपना शूज दे दे, मेरे को मैच में अटेंड करना है। तो इससे अच्छा है कि मेरे पास एक स्पेयर शूज और हो, और बाई चांस तुमको अगर सेम पेयर का या सेम नंबर का शूज मिल गया पर आपको सेट नहीं होगा क्योंकि अपना इक्विपमेंट, योर इक्विपमेंट इज योर्स। ठीक है, आप टी शर्ट्स रखो 4 or 5 टी शर्ट्स, क्योंकि बाई चांस आपका अगर मैच बेस्ट ऑफ 3 चलाता है और अगर ह्यूमिड हॉट कंडीशंस है, ह्यूमिड कंडीशंस है, तो इट विल बी नेसेसरी दैट यू हैव टू चेंज योर टी शर्ट एटलीस्ट 2 or 3 टाइम्स डेली ड्यूरिंग सेशन ऑल्सो एंड इन मैचेज ऑल्सो। जनरली हमारे कैंपस में काफ़ी गर्म पड़ता है, एटमोसफेयर गर्म रहता है, सेंट्रल हॉल में भी गर्म रहता है, क्राउडेड हो जाता है तो गर्म हो जाता है। तो 1/2 hour या 1 hour के ट्रेनिंग सेशन में आपका पूरा सेट साफ स्वेटेड हो जाता है, आपको टी शर्ट चेंज करने का जरूरी होता है। और प्रॉब्लम क्या होगा, टी शर्ट अगर आप टी शर्ट आपकी स्वेटेड होती है तो आपका स्वेट जो होता है कोट पे गिरता है, कोट पे गिरेगा तो उससे क्या होगा, देयर इज अ चांसेस दैट यू स्लिप, यू कैन हैव अ इंजरी। हमारा एक प्लेयर था, हमारा एक फाइनल मैच हो रहा था BM मुलजाल में सिंगल्स का, आदित्य तिवारी वॉज प्लेइंग विथ आई थिंक हरजीव और शरद करके कोई प्लेयर था उसके साथ चल रहा था। तो थर्ड सेट वॉज 20 all,
तो उसको इतना शॉर्ट आउट हुआ तो मैंने उसको कहा अपना टी शर्ट चेंज कर ले, तो उसने नहीं किया और स्वेट वेट कोट पे गिरा होगा और इन 20 ऑल द रैली ही वाज प्लेइंग ही स्लिप्ड आउट, वो गिर गया 20-21 पॉइंट पे और वहां से वो मैच हार गया। तो इतनी देखो टी शर्ट ने आपका पूरा गेम्स आपका बेकार कर दिया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, छोटी छोटी चीजें हैं, टी शर्ट हो गया आपने 2-3 टी शर्ट रख लिया, शॉर्ट्स रख लो आप दो, बाई चांस मैच में हो गया आपका शॉर्ट फट गया क्या करोगे, कहाँ चलाओगे शॉर्ट, फिर लोअर में पहनना पड़ेगा या कुछ करना पड़ेगा, ठीक है। फिर आप ग्रिप रख सकते हो 2-3, ग्रिप खराब हुआ अपना ग्रिप चेंज कर लिया, वाटर बॉटल रखो, टॉवल रखो और आप व्हाट यू कैन कीप, ग्रिप हो गया, स्कीपिंग रोप बैंड, ट्रेनिंग बैंड यू कैन कीप, फर्स्ट एड किट यू कैन मेक अ स्मॉल फर्स्ट एड किट ऑफ योर्स, बैंडेड रख लिया, डेटॉल रख लिया, सेवलॉन रख लिया, क्योंकि जनरली हम टूर्नामेंट्स में जाते हैं आपको इंजरी होता है तो प्रॉब्लम क्या होता है कि फर्स्ट एड किट टाइम पे आपको मिलेगा नहीं, तो आपको अगर इंजरी हुआ आपके पास वॉले नहीं है, मूव अपना लगाया और अपना आप रेडी हो गए, ठीक है। और बस ये बेसिक चीजें ही आपको रखना है, टॉवल्स हो गया और बस, ठीक है। तो ईशान तुम कौन से लेवल पे खेले हो? सर अभी मैं लास्ट ईयर ही अपने स्कूल की तरफ से बंगाल गया था, आई एम फ्रॉम दिल्ली, ओके, सो बंगाल में गया था, इट वाज नॉट बेसिकली स्टेट लेवल बट जैसे हमारा जो स्कूल का लेवल कह सकते हैं, हमारा स्कूल कॉन्वेंट स्कूल था, तो उसमें बेसिकली सारे जो कॉन्वेंट स्कूल के अंडर आते हैं हमारे ऑर्गेनाइजेशन के अंडर फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया सब आए थे, तो तब वहां पे मेरे को सिंगल्स में बेस्ट प्लेयर का अवार्ड भी मिला। ओके, तो आर यू ट्रेनिंग समवेयर? नो सर, एक्चुअली मैं यही आपसे पूछना चाहता था कि जैसे अभी मेरे घर के सामने भी एक इंडोर बैडमिंटन कोर्ट है, मैं वही रोज जाता हूँ प्रैक्टिस करने, बट मेरा स्केप्टिकल माइंड था कि मैं क्या शिवनादर में वेट करूं शिवनादर जाने के लिए कि वहां पे मेरे को कोचिंग मिलेगी या मैं यही ज्वाइन करके रखूं, और मैंने लाइक आई एम सेल्फ टॉट, मैंने कभी कोचिंग नहीं ली। ओके, नो इफ देखो अभी कैंपस में आने के लिए तो टाइम है, क्योंकि सीआरए अब आप लोग को परमिशन मिल गया है, अब चांसेस हैं कि क्या पता आपको परमिशन मिले कैंपस में आने की या नहीं मिले, तो अपना टाइम वेस्ट क्यों करना है, अगर घर के आसपास कोर्ट है तो स्टार्ट प्लेइंग। मैं वैसे कैजुअली तो खेलता हूँ बट मैंने कोचिंग नहीं ली वहां से, सो आई विल, चलो अगर वहां पे कोच है तो उससे ट्रेनिंग ले लो, बाकी अगर कैजुअल खेलना है तो नॉर्मल खेलो, यहाँ पे आएंगे हम तो स्टार्ट करेंगे दोबारा से। So, proper training sessions होते हैं। हाँ हाँ। Because I wanted to know more about coaching in Shivnadar for badminton। हाँ। तो last class attend नहीं किया था ना? नहीं सर, last class में मैं बाहर था। अच्छा, तो last class में हमने ये discuss किया था कि हम how we train, how we practice। तो morning we have 6-8 timings, evening हमारे पास from 5:30 to 9 चलता है। सैटरडे संडे को हम थोड़ा लंबा सेशन करते हैं, तो मॉर्निंग में हम तो प्रॉपर जैसे यूनिवर्सिटी टीम में एंटर होता है तो प्रॉपर वो सिलेक्शन क्राइटेरिया होगा, प्रॉपर सिलेक्शन क्राइटेरिया होता है, देयर इज अ ओपन टूर्नामेंट होता है। ओके, ओपन टूर्नामेंट में यू हैव टू प्ले, ठीक है, एंड टॉप 8 प्लेयर्स इफ यू रीच क्वार्टर फाइनल तो यू आर इन टीम, तो देन वी हैव टू टीम्स, वी हैव टीम ए टीम बी, सो इफ यू आर इन टॉप 4 तो यू विल बी डायरेक्टली going to team A and next 4 will be going to team B, उसके बाद हम team C, team D हम लोग करते रहते हैं, तो जो हमारे जैसे हमारा internal fest होता है, breeze होता है, उसका नाम change होकर search कर दिया है, yes. तो उसमें हम अपनी 4 teams भी करते हैं, तो 20 players हमारे team जो team में रहते हैं वो खेलते हैं, okay. बाकी inter department होता है, you can play for your department, you can play for your hostel, और फिर SNUSL is a very important part. तो ऐसा हुआ है कि लाइक समवन हैज स्टार्टेड टेकिंग कोचिंग एंड अब वो काफी अच्छे लेवल पे खेल रहा है यूनिवर्सिटी से, लाइक पहले ग्रो कर रहा है यूनिवर्सिटी में ही फिर अच्छे लेवल पे पहुंच गया। हां, प्रणय इज देयर। अच्छा, आई जॉइंड लास्ट ईयर एंड देन स्टार्टेड। ओके, आई विल गेट इन टच देन। या देयर आर मेनी प्लेयर्स, देयर आर मेनी प्लेयर्स, लाइक टू ऑफ आवर स्टूडेंट्स हैव पास्ड आउट, तो उन्होंने कभी कोचिंग नहीं लिया। उसके बाद दे वो रेगुलर, दे वो ट्रेनिंग हार्ड, दे वो नेवर मिसेस द क्लासेस सेशंस,
और उन्होंने लास्ट ईयर लास्ट टू लास्ट ईयर दे प्लेड फॉर ऑल इंडिया यूनिवर्सिटीज आल्सो ग्रेट ठीक है एंड दे वॉन मेनी टूर्नामेंट्स आल्सो तो टीम है हमारे पास सीनियर टीम है वी हैव अ इंडिया रैंक नंबर 1 एज आवर स्टूडेंट उन्नति बिस्ट उसका नाम है वो इंडिया ने मैं गलती से उससे मैंने बात की थी उससे मेरी ग्रुप में थी वो मेरी बैच में यू आर फ्रॉम बीएमएस यस हां तो वो है वो भी कैंपस में भी रिटर्न कर रही है उसका भी ट्रेनिंग सेशन स्टार्ट हो रहा है अच्छा तो क्या मैं उसने एक्चुअली बताया था मैंने उससे बात की थी तो शी वाज लाइक कि मेरे को कुछ स्पोर्ट्स कोर टीम में भी बुलाया था अबाउट द इंटरव्यू एंड स्टफ और मेरे को शायद कैंपस भी बुला रहे हैं बट मैं उसके बाद फॉलो ऑन नहीं कर पाया तो इफ देयर इज अ सॉल्यूशन कि मेरे लिए भी कुछ हो पाए इफ आई कैन कम टू द कैंपस सो दैट यू राइट अ मेल टू डॉक्टर अमरीश टोनी amrises.toni एंड टेल योर प्रॉब्लम दैट that I want to come back to campus and I want to play, I want to train. Okay, sir. So, वो फिर क्या apply करते हैं फिर वो process आपका होगा कि you have to do quarantine for 14 days और जो भी होगा तो उसको हम consider कर सकते हैं तो proper quarantine में coaching होगी मतलब हम कर पाएंगे online you can do online okay ठीक है ना we can do online or you can do some basic exercises like squats push-ups crunches on the spot running ये हम नेक्स्ट क्लास से हम ये भी स्टार्ट करेंगे थोड़ा फिजिकल वर्कआउट भी स्टार्ट करते हैं बाकी तुम एक मेल कर देना और उसमें देखते हैं फिर क्या रिस्पांस आता है श्योर है ना बाकी वी आर लुकिंग फॉर द स्टूडेंट्स हु वांट्स टू प्ले यस सर आई वांट टू जो कैंपस में आना चाहता है वो सीरियसली जो खेलना चाहता है और जो एक लेवल पे खेला हुआ है उसको हम ऑलरेडी कोशिश कर रहे हैं कि वो कैंपस में आ जाए ठीक है तो ये तुम मेल कर देना फिर आगे देखते हैं कैसा होता है ओके सर और कोई डाउट क्लियर तो अभी रनिंग वनिंग कर रहे हो कुछ नहीं कर रहे हो मैं तो सर रोज ही जाता हूँ तो स्टार्टिंग में थोड़ा 5-10 मिनट का वार्म अप एंड देन एक 1.5 घंटे खेलता हूँ एंड देन वापस वार्म अप करके ठीक है तो अपना जब भी नेक्स्ट खेलने जाओगे अपना एक शॉर्ट वीडियो बनाना एक डेढ़ मेरा बना हुआ है मैं आपको भेज दूंगा तो मेरे को मेरा नंबर मैं बता मैं चैट में लिख देता हूँ ओके वेदा इज डूइंग फॉर मी तो उसमें मेरा अपना वीडियो सब जितने भी लोग हैं ऑल द स्टूडेंट्स मे सेंड देयर वीडियोस शॉर्ट वीडियोस टू मी अगर कोई डाउट है तो उसका क्वेश्चन भी चैट पे लिख देना तो इन नेक्स्ट क्लास आई विल ट्राई टू सॉल्व इट फोन नंबर आल्सो एंड आल्सो वी विल सेंड यू द ग्रुप लिंक ऑफ आवर व्हाट्सएप ग्रुप ऑफ SNU बैडमिंटन टीम तो यू कैन ऑल्सो ज्वाइन देम तो बैडमिंटन से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है उस ग्रुप में आएगी उसमें हमारे सीनियर्स भी हैं जूनियर्स भी हैं एलुमनाइज भी हैं तो यू कैन ऑल कनेक्ट टू देम ठीक है एंड ऑल्सो आई विल शेयर सम यूनिवर्सिटी वीडियोज ऑल्सो सर यूनिवर्सिटी वीडियो से भी मैंने याद आया आई वॉज लुकिंग ऑन द गैलरी ऑन द मेन साइट SNU की बट वहाँ पे ज्यादा वीडियोज वगैरह है नहीं बैडमिंटन से रिलेटेड मैं चाहता था मैं एक्सप्लोर करूँ उसके बारे में सो आई सेंड यू सम लिंक्स फॉर द वीडियोज तो उसको चेक करना कि हमारा ट्रेनिंग कैसे चलता है एक वीडियो तो शायद होगा उसमें हाँ थोड़े बहुत है देखा मैंने तो मैं शेयर कर दूंगा एक्चुअली अभी अपलोडिंग का कोविड के चक्कर में कुछ डेटा अपलोड नहीं कर सकते तो मैं पर्सनली तुम लोगों को सेंड करूंगा ठीक है और कोई डाउट एनी क्वेश्चन जस्ट टू ऐड ऑन टू उज्जवल सर्स पॉइंट वी विल बी शेयरिंग ऑल काइंड्स ऑफ वीडियोस व्हिच आर रिक्वायर्ड लाइक इवेंचुअली सो जस्ट बी इन द लूप वी विल गेट यू अपडेटेड विद एवरीथिंग तो एनी क्वेश्चंस एनी डाउट्स प्रणय कोई डाउट No doubt, sir. Good. So, how was today's session? Did you guys learn anything new? Yes, I made a mistake buying my headlight racket. I should have bought a head heavy one. Why? Single, sir. Because क्यों? Head heavy smash. इसलिए मेरा smash जाता नहीं. बिल्कुल correct. नहीं smash तेरा इसलिए नहीं जाता because you lack in shoulder power also. हर काम रैकेट नहीं करेगा ना yes, कुछ बॉडी नहीं भी करना है yes, sir.
अगर स्मैश तेज चाहिए होगा तो सबको हर कोई ऐसा रैकेट लेगा जो जिससे स्मैश ज्यादा तेज लगेगा, तो थोड़ा रैकेट पे भी नहीं, थोड़ा अपनी बॉडी पे भी हैव टू वर्क ऑन द बॉडी आल्सो, शोल्डर स्ट्रेंथ, बाइसेप्स पे। जो वोल्ट्रिक सीरीज है योनिक्स की वो ले लेंगे तो काफी अच्छा परफॉर्मेंस हो जाएगा, ऐसा कुछ होता नहीं एक्चुअली, मतलब वोल्ट्रिक इज अ हेडी सीरीज बट मतलब वो तो रैकेट प्लेज अ पार्ट, इंपॉर्टेंट पार्ट, बट इतना भी नहीं कि तुम पूरा ही डिपेंड हो जाओ रैकेट पे कि भाई नहीं मेरा काम रैकेट कर देगा, ऐसा नहीं होता। रिस्ट में स्ट्रेंथ चाहिए, रैकेट तो एक मशीन की तरह है, मशीन को यू हैव टू हैंडल द मशीन, है ना। तो सिलेक्शन ऑफ रैकेट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब पहले तो उनको अपना गेम अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, व्हाट टाइप ऑफ अ गेम यू हैव टू प्ले। सिंगल्स, सिंगल्स का अलग होता है, डबल्स का अलग होता है। कुछ प्लेयर होते हैं जो डबल्स में भी हैवी हैवी हेड यूज करते हैं। आई दोनों में एक ही रैकेट यूज करता हूं। हां, गिव ज्यादा बेटर है, हेड हैवी यूज करो, पर हेड हैवी के लिए यू हैव टू बी, यू हैव टू मेक योर शोल्डर्स एंड एल्बोज स्ट्रांग, क्योंकि एक ही हैवी हेड से खेलोगे, अगर मसल में शोल्डर मसल में पावर नहीं है तो इंजरी के चांसेस बहुत ज्यादा हो सकते हैं। तो शोल्डर स्ट्रेंथ बढ़ाना बहुत इंपॉर्टेंट है। पुशअप्स कर सकते हो रैकेट में, सर कहाँ गए? सर लेफ्ट आई गेस, वन सेक। Are you able to hear us? Yeah, but sir's left side. All right, guys. So this is it for today's session. Hello. Yeah. Sir's back. Yes, sir. So in the next class, we will hum thoda basic warm up exercises karenge. What we need in before going to the court, like we have to make our shoulder warm up, warm our shoulder, our wrist, our legs. Then we will learn something about forehand and backhand grip. This is an important part. Forehand, backhand, बहुत important part है grip. जिसका grip अच्छा हो गया, वो समझ लो आगे बहुत लंबा खेलेगा. उसके बाद हम एग्जीक्यूशन ऑफ ग्रिप, एग्जीक्यूशन ऑफ ग्रिप भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको फोर हैंड टू बैक हैंड और बैक हैंड टू फोर हैंड ग्रिप को कैसे चेंज करना है. सिलेक्शन ऑफ शॉट, अगर बैक हैंड की तरफ सेटल आ रहा है तो एकदम से बैक हैंड को स्विच कैसे करना है, फोर हैंड में फोर हैंड को बैक हैंड से कैसे स्विच करना है, उसकी कुछ एक्सरसाइजेस होती है. आई विल टेल यू कैसा होता है वो. बहुत ईजी पार्ट है पर बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है सीखना. ओके Yes, sir. Any doubt or quick questions? Sir, hello, sir. Good evening. I am Anubhav Kaushik, and sorry for joining in late. I have some doubts, but if I have to contact you, how can I do that? My number is already in the chat. You can call me anytime. You can text me anytime. Mail me anytime. I'm available 24 hours. Sure, sir. Okay. Thank you. Okay, so let's wind up the class. So if you have any doubt, just call me, text me, mail me, I'll reply on it. Okay? Hello. Okay, sir. See you then. See you on next Monday. Sure. I will share the schedule of the next Monday. Okay, sir. Okay. Bye. Thank you, sir. Thank you, sir.